उसे मुझे याद नहीं है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. چوتھے پارے کا یہ دوسرا رکوع ہے اور اس رکوع کے اندر دو بہت ہی زیادہ اہم احکامات کی طرف اللہ رب العزت نے انسانیت کو متوجہ فرمایا. پہلا حکم ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں اتقوا اللہ حق تقاتی اللہ سے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے. تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا لیکن اس کے لیے الفاظ کچھ الگ استعمال فرمائے جو قرآن کریم کی دیگر آیات کے اندر نہیں ملتے. سب سے پہلی بات سمجھنے کی یہ ہے کہ تقوی کس کو کہتے ہیں, کس چیز کا نام ہے تقوی. علماء نے لکھا تقوی کا معنی ہے ڈرنا, بچنا, اپنے آپ کو سمیٹنا. اور اس تقوی کی تعریف مختلف ہمارے بڑوں نے, بزرگوں نے اپنے اپنے انداز میں کی. سب کا معنی اور خلاصہ ایک ہی نکلتا ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ آپ مجھے یہ بتلائیے کہ تقوی کس کو کہتے ہیں. انہوں نے کہا امیر المؤمنین, کیا کبھی ایسا ہوا کہ آپ کو ایک ایسی جگہ سے گزرنا پڑا جہاں پہ دونوں طرف خاردار جھاڑیاں موجود ہوں, کانٹے والی جھاڑیاں دونوں طرف موجود ہوں اور درمیان میں آپ نے وہاں سے گزرنا ہو. عربوں کا یہ دستور ہے کہ وہ جو کرتے پہنا کرتے ہیں وہ لمبے ہوا کرتے ہیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے بھی ثابت ہے تین طرح کے کرتے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنے. ایک وہ تھا جو گھٹنوں سے تھوڑا سا نیچے تھا, ایک اس طرح کا تھا جو نصف پنڈلی تک تھا, اور ایک وہ تھا جو بالکل نیچے تک تھا لیکن ٹخنوں سے اوپر تھا. تو بہرحال اس طرح کے لمبے کرتے ہوں اور کشادہ ہوں تو عام طور پہ انسان ایسی جگہوں سے گزرتے ہوئے اپنے آپ کو سمیٹتا ہے, اپنے کرتے کو, اپنے کپڑوں کو سمیٹتا ہے. تو ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا امیر المؤمنین, کیا آپ ایسی جگہ سے کبھی گزرے ہیں؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاں بالکل گزرا ہوں. کیسے گزرتے ہیں؟ جب ایسی جگہ سے انسان گزرتا ہے تو اپنے دامن کو, اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیا کرتا ہے تاکہ دائیں اور بائیں خاردار جھاڑیوں میں, کانٹوں میں کہیں کوئی کپڑا الجھ نہ جائے.
उबै इब्ने काब रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन इसी का नाम तक्वा है कि दुनिया की ज़िंदगी इस एहतियात के साथ बंदा गुजारे कि गुनाह का कोई कांटा भी इंसान के अंदर ना उलझे, सारी की सारी ज़िंदगी इस पाक दामनी के साथ गुजर जाए कि कहीं से कोई गुनाह का कांटा आकर इंसान को लग ना जाए। इस तरीके से अपने दामन को समेटते हुए अगर इंसान इस दुनिया से गुजर जाए, चला जाए, इसी का नाम तक्वा है। हज़रत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, हज़रत तक्वा किसको कहते हैं? उन्होंने फरमाया, तक्वा इस चीज़ का नाम है कि तुम्हारे दिल की तमाम ख्वाहिशात को निकाल कर अगर किसी प्लेट में रख कर पूरी दुनिया के सामने पेश कर दिया जाए तो तुम्हें किसी किस्म की रुसवाई और पशेमानी ना हो। यानी दिल इतना पाकीज़ा हो चुका हो कि दिल के अंदर जितने ख्यालात हैं उन ख्यालात को अगर दुनिया की तमाम मखलूकात को बता दिया जाए तो दुनिया की किसी मखलूक के सामने तुम्हें किसी किस्म की रुसवाई, किसी किस्म की शर्मिंदगी ना हो। हमारे हजरत ने भी इसी तक्वा की एक तारीफ बयान की। उनसे भी कि एक मरतबा पूछा, हजरत तक्वा किसको कहते हैं? तो हजरत ने फरमाया, तक्वा इस चीज़ का नाम है कि कल क़यामत के दिन तुम्हारा गिरेबान पकड़ने वाला दुनिया में कोई ना हो। इस तरह की ज़िंदगी अगर इंसान गुजार ले तो इसी का नाम तक्वा है। खुलासा सारी की सारी बातों का एक ही है, वो ये है कि इंसान अपनी ज़िंदगी गुनाहों से बचते हुए गुजारे कि उसकी दुनिया के अंदर किसी भी उजू से किसी किस्म का कोई गुनाह सरजद ना हो। लेकिन अगर बशरी तकाजे की बिना पर अगर इंसान होने के नाते कभी गलती कर बैठे, कोई गुनाह हो जाए, तो गुनाह होने के बाद तौबा करने में देर न करे। गुनाह के होना ऐब नहीं है, गुनाह के अंदर तौबा के करने में देर करना ये बहुत बड़ा ऐब है। लिहाजा अपने आप को बचाए, तक्वा इख्तियार करे, 100% अपने आप को गुनाहों से बचाने की मेहनत करे, और अगर कभी गुनाह हो जाए बशरी तकाजे की बिना पर तो उस गुनाह के बाद तौबा करने के अंदर देर न करे। इनाम क्या मिलता है? हमारे बड़ों ने लिखा, बुजुर्गों ने लिखा किताबों में कि जो कोई शख्स भी अपने इल्म और अपने इरादे से गुनाह करना छोड़ देता है, जो कोई शख्स भी अपने इल्म और अपने इरादे से गुनाह करना छोड़ देता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे बंदे की दुआओं को रद्द करना छोड़ देते हैं। हमारे एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत ख्वाजा अब्दुल खालिक गजदवानी रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने एक बहुत अजीब बात इरशाद फरमाई, फरमाया कि जिसने जो दिन बगैर किसी गुनाह के गुजारा, जिस किसी ने कोई दिन बगैर किसी गुनाह के यानी तक्वा के साथ गुजारा, जिसने जो दिन बगैर गुनाह के गुजारा, ऐसा ही है जैसे वो दिन उसने नबी सलाम की सोहबत के अंदर गुजारा। तक्वा की ज़िंदगी गुजारना, अपने आप को 100% गुनाहों से बचाने की मेहनत करना, ये हर इंसान से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का तकाजा है, मुतालबा है। एक दिन तो हम जिंदगी का ऐसा गुजारें ना कि जिस दिन के अंदर सुबह से लेके रात बिस्तर से उठने से लेके बिस्तर पे जाने तक कोई गुनाह ना हो। इसकी मेहनत करने की ज़रूरत है। एक बार मेहनत हो जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात की तौफीक अता फरमा देते हैं। चुनाचे इमाम रब्बानी मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मकतूबात में ये बात लिखी कि इस उम्मत में ऐसे ऐसे अफराद भी गुजरे हैं कि 20-20 साल तक गुनाह लिखने वाले फरिश्ते को गुनाह लिखने का मौका ही नसीब ना हुआ। कैसी पाक दामनी वाली ज़िंदगी गुजारी होगी, कैसी इस बात पर मेहनत के साथ ज़िंदगी गुजारी होगी। तो असल बात यही है कि इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डरे। तक्वा इख्तियार करने का माना ही यही है कि इंसान 100% अपने आप को गुनाहों से बचाने वाली मेहनत करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ए ईमान वालों, इत्तकुल्लाह हक्क तुकाती, अल्लाह से डरो जैसे डरने का हक है। और डरने का हक ये है कि अपने जिस्म के सारे आज़ा से गुनाहों का करना छोड़ दो। आप गौर करें, यह कुरान करीम की ये आयत है जो इंसान वैसे तो आम तौर पे भी तिलावत भी की जाती है, नमाजों में भी पढ़ा जाता है, हर जगह पे पढ़ा जाता है। बिलखुसूस इस आयत को नबी अलैहिस्सलाम ने खुतबे निकाह का हिस्सा बनाया। निकाह जब भी किसी का पढ़ा जाता है उसके अंदर इस आयत को पढ़ा जाता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह हक्क तुक़ाती, ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो जैसे डरने का हक है। गोया कि ये ईमान वाले को एक मैसेज है
एक वो शख्स के जो निकाह के बाद अपनी ज़िंदगी नए सिरे से इब्तिदा कर रहा है, उसको इस बात का पैगाम है कि तुम दुनिया के अंदर अब एक नए तौर पे, एक नए तर्ज पे ज़िंदगी गुजारना शुरू कर रहे हो, तो याद रखो तुम्हारे इस निकाह का मकसद, तुम्हारी इस नई ज़िंदगी का मकसद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रास्ते में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाँ अपने आप को 100% गुनाहों से बचाना है, ये मकसद है। और बदकिस्मती हमारी ये है कि आज के इस दौर के अंदर हमारी शादी ब्याह जिन खुराफात के साथ मुश्तमिल है, जिन खुराफात में मुश्तमिल है, हम और आप अच्छी तरह से जानते हैं। उसी हॉल के अंदर, उसी जगह पर जहां पर काजी साहब खुतबा निकाह देते हैं, जहां पर इस आयत को पढ़कर निकाह पढ़ा रहे होते हैं कि ए ईमान वालों अल्लाह से डरो जैसे डरने का हक है, अभी ये आयत मुकम्मल होती है वहीं पर म्यूजिक चलना शुरू हो जाती है। जहां पर ये आयत चल रही थी वहीं से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों को हमने तोड़ना शुरू कर दिया। तो बहरहाल इत्तकुल्लाह हक तुकाती, अल्लाह से डरो जैसे डरने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम्हें इस हाल में मौत आनी चाहिए, तुम्हें ऐसे मौत ना आ जाए कि तुम हालत ईमान में ना हो, इस हाल में मरना कि तुम फरमाबरदार हो, तुम मुसलमान हो, हालत ईमान में मरना, हालत इस्लाम में मरना। जब तुम इस दुनिया से जा रहे हो तो जाते हुए इस बात पर भरोसा रखना, यकीन रखना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। जब तुम इस दुनिया से जा रहे हो तो उस वक्त पे तुम्हारी मौत कलमे के ऊपर मौत आनी चाहिए, ऐसा ना हो कि तुम्हारी मौत कलमे पे ना आए तो सारी की सारी जिंदगी खसारे में पड़ गई। यही वजह है कि जितने अफराद, जितने अंबिया दुनिया के अंदर आए, उन सब की मेहनत का खुलासा यही था कि इंसान इस दुनिया से जाए तो जाते वक्त उसकी जबान पर कलमा तैयबा हो, वो इस हाल में मरे कि हालत इस्लाम हो। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को वसीयत यही तो फरमा रहे थे, गुज़िश्ता बारे में आयत गुजरी, अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़र याकूब अल-मौत इज़ क़ाल लिबनीही मा तअबुदून मिन बादी। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद से पूछा, दुनिया से जा रहे हैं, आखिरी वक्त है, इंसान आखिरी वक्त में अपनी औलाद को सबसे अहम वसीयत करता है। याकूब अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी वसीयत, सबसे आखिरी बात जो अपनी औलाद से कर रहे हैं, मा तअबुदून मिन बादी, मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे। उन्होंने फरमाया नक़ालू नअबुदु इलाहका व इलाह आबाइका इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक इलाहा वाहिदा व नहनु लहू मुस्लिमून, हम उसी परवरदिगार की इबादत करेंगे जो आपका भी माबूद है, आपके आबाव अजदाद में इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माईल अलैहिस्सलाम, जो इन तमाम का परवरदिगार है, हम भी उसी की पैरवी करेंगे, हम भी उसी के मानने वाले होंगे। लिहाजा तमाम के तमाम अंबिया की मेहनत इसी बात पर थी। आज सारी की सारी दीन की जहां कहीं जो मेहनत हो रही है, उन सब का खुलासा यही है कि इंसान इस दुनिया के अंदर अपने ईमान को बचाता हुआ, अपने ईमान को समेटता हुआ इस दुनिया से रुखसत हो जाए। फितनों के इस दौर के अंदर तो इंसान को बहुत ज्यादा होशियार रहना चाहिए। जहां पर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात फरमा चुके हैं, क़ुर्ब क़ियामत के वक्त ईमान इंसान के दिल से बड़ी आसानी से छिन जाएगा। रात को सोएगा तो मोमिन होगा, सुबह को अपने बिस्तर पे उठेगा तो काफिर होगा, सुबह को उठेगा तो मोमिन होगा तो शाम को अपने बिस्तर पे जाएगा तो काफिर होगा। हम और आप उसी दौर से में से जिंदगी गुजार रहे हैं। चाहिए ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ईमान की सलामती मांगते रहें। ए अल्लाह अपने हमारे ईमान की भी हिफाजत फरमा, हमारी आइंदा आने वाली नस्लों की ईमान की भी हिफाजत फरमा। तो पहला हुक्म यही था कि ए ईमान वालों अल्लाह से डरो जैसे डरने का हक है, और तुम्हें इस हाल में मौत नहीं आनी चाहिए कि तुम हालत कुफर के अंदर हो, बल्कि मौत इस हाल के अंदर आए कि तुम अल्लाह ही के फरमा बरदार हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की इताअत और फरमा बरदारी करने वाले हो। अगला हुक्म यहाँ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, और इस हुक्म से का एक बड़ा ख़ास पस मंज़र है। पस मंज़र ये है कि नबी अलैहिस्सलाम दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए, 40 साल की उम्र में नबूवत मिली, 13 साल अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा में दावत दी। इस दावत के देने के बाद नबी अलैहिस्सलाम हिजरत का हुक्म हुआ। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की, और हिजरत कर मक्का मुकर्रमा से मदीने तैयबा आ गए। जब नबी अलैहिस्सलाम मदीने तैयबा आए हैं तो यहाँ पर हाल ये था कि अरबों के 2 कबीले थे, एक का नाम था औस और दूसरे का नाम था खजरज। ये औस और खजरज के दरमियान पुरानी दुश्मनियाँ चलती हुई आ रही थी।
एक जंग इनके दरमियान हुई जो 63 साल तक चलती रही, एक और जंग इनके दरमियान में हुई जो 93 साल तक चलती रही, और एक और जंग इनके दरमियान हुई जो 120 साल से चलती हुई आ रही थी। यानी पुरानी पुरानी जंगें थीं, पुरानी लड़ाइयाँ थीं जो आपस में चल रही थीं, और इन लड़ाइयों के करने का नतीजा ये था। और लड़ाई किसी बड़ी बात पर नहीं हुआ करती थी, लड़ाई की बातें भी बड़ी छोटी हुआ करती थी। इंसान अगर सोचे गौर करे तो शायद खुद हंसी आए कि ये कौन सी बात है जिसके ऊपर लड़ाई हो गई। दो अफराद जा रहे हैं, सामने दरवाज़ा एक है और एक आदमी पहले चला गया, दूसरा बाद में चला गया, इस बात के ऊपर तलवार निकल गई, तुम मुझसे पहले कैसे चले गए। अब ये जो लड़ाई शुरू हुई है तो ये लड़ाई दो अफराद की नहीं, दो कबीलों की लड़ाई शुरू हो गई। 63 साल, 93 साल, 120 साल तक नस्ल दर नस्ल तक लड़ाई चलती भी आ रही है। तो इनका ये हाल था, और इसी वजह से एक दूसरे के साथ खाना पीना नहीं था, एक दूसरे को सलाम नहीं किया करते थे, एक दूसरे के साथ खुशगप्पी नहीं किया करते थे, बैठते नहीं थे एक दूसरे के साथ। और इसी मदीने मुनव्वरा के अंदर, इसी मदीने तैयबा के अंदर यहूदी भी आबाद थे, और यहूदियों ने इन लोगों की, अरबों की आपस की लड़ाई का खूब फायदा उठाया। और इस लड़ाई का फायदा इस तौर पे उठाया कि इनके ऊपर हुकूमत करने लगे। यहूदियों का एक रोग था जो मुसलमानों के दिल में था, जो अरबों के दिल में मौजूद था, और इस रोब की वजह से वो अपनी हर काम के अंदर यहूदियों से मशवरा किया करते थे। रोब था कि इनके हुक्म के बगैर हम अपनी बच्चियों की शादी कैसे कर दें, अपनी औलाद की शादी कैसे कर दें, हम कारोबार इनके मशवरे के बगैर कैसे कर दें, ये तो हमें छोड़ेंगे नहीं। तो ये हालात थे जिन हालात में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने तैयबा तशरीफ़ लाए। नबी सलाम ने यहाँ आने के बाद जब इस्लाम की दावत दी तो ये औस के लोग, खजरज के लोग, ये अरब के जो कबीले थे, इन्होंने इस्लाम के अंदर आना शुरू कर दिया। यदखुलून फी दीनिल्लाही अफवाजा, जौक दर जौक इस्लाम के अंदर दाखिल होना शुरू हो गए। जब ये इतनी तेज़ी के साथ इस्लाम के अंदर आए, और इस्लाम वो वाहिद मज़हब है कि जिसने तमाम के तमाम अफराद को एक मुश्तरका कॉमन प्लेटफॉर्म के ऊपर जमा कर दिया। वो लोग जो एक दूसरे की शक्ल देखने को तैयार न थे, एक दूसरे के साथ बैठने को तैयार न थे, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की बरकत ये थी कि ये आपस में एक दूसरे के साथ शेर व शकर हो गए, आपस में एक दूसरे के साथ उल्फतें मोहब्बतें होना शुरू हो गईं। ये उल्फतें और मोहब्बतें इस हद तक बढ़ी कि एक प्लेट में खाना खाना शुरू कर दिया। एक इमाम इनमें से बन जाता, बाकी सारी की सारी, एक कौम का फ़र्द इमाम है, दूसरी कौम उसके पीछे नमाज पढ़ रही है। तो इस तरीके से अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके दरमियान की दुश्मनियों को ख़त्म कर दिया और ये एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे आ गए। अब जब इनकी इज्तिमाइयत हो गई और आपस की जो लड़ाइयाँ थी वो ख़त्म हो गई, तो अब इसके ख़त्म होने के बाद इत्तेहाद का नतीजा ये निकला कि यहूदियों का जो रोब दिल के अंदर था वो रोब ख़त्म हो गया। अब ये बात यहूदियों को बर्दाश्त नहीं होती थी कि एक वक्त तो ये था कि जब ये हमसे मशवरा किए बगैर दुनिया में कोई काम नहीं किया करते थे, और आज हाल ये है कि हमें सलाम करने को तैयार नहीं है। तो इन्होंने इस बात का इरादा किया कि हम किसी तरीके से इन मुसलमानों के दरमियान फूट डालें, मुसलमानों को किसी तरीके से आपस में फ़िरकावारियत में मुबतला कर दें, इनके दरमियान तफरक़ाबाजी कर दें। चुनाचे एक शख्स था, उसका नाम था शम्मास इबन कैस। इस शम्मास इबन कैस यहूदी था, इसने एक शख्स को तैयार किया और कहा कि जब ये मुसलमान किसी एक मजलिस में हों, औस के अफराद भी हों, खजरज के अफराद भी हों, ये सारे एक जगह पे जमा होंगे, तो वहां जाके ये अशार पढ़ना। वो तैयार हो गया। जब उसने वहां जाके वो अशार पढ़े तो उन अशार में जहालत की जो आपस की लड़ाइयाँ थी उनकी बातें थी कि फलां की ये गलती थी, फलां की ये गलती थी। अब जो जहालत की बातें सामने आईं तो एक इन्हीं अफराद में से, मुसलमानों में से एक ने दूसरे कबीले वालों को कह दिया, देखो गलती तो तुम्हारे आबाओ अजदाद की थी ना। उसने कहा नहीं, गलती तुम्हारे आबाओ अजदाद की थी। अब यहाँ पर बात जो चली थी ये जबान की हद तक नहीं रही, ये जबान से अल्फाज निकले, अल्फाज के निकलने के बाद जबानें तेज हो गईं, हाथापाई शुरू हो गई, यहाँ तक कि लकड़ियाँ लाठियाँ लेके एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया, कपड़ों के गुच्छे बनाए, मुट्ठे बनाए और उनसे एक दूसरे को मारना शुरू कर दिया, खूब आपस में लड़ाई, गुत्थम गुत्था हो गए। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात पता चली तो नबी सलाम को बहुत गम हुआ। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस गम को देख के सहाबा नबी सलाम के पास आए और आके माफ़ी मांगी, ए अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमारी गलती थी,
हम ना समझ सके कि ये बाहर का दुश्मन है जो हमारे दरमियान इस तरह की लड़ाई करवा रहा है और हमें इस तरीके से एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। तो ये गलती थी, आप इस पे माफ़ हमें फरमा दें। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो माफ़ कर दिया। क़ुरान करीम ने यहाँ पर आयात को नाजिल किया और एक बहुत अहम हुक्म यहाँ पर दिया। सबसे पहले अहले किताब को हुक्म दिया, जो गुज़िश्ता दर्स के अंदर आयत गुजरी थी, या अहलल किताबी लिमा तसुद्दून अन सबीलिल्लाह मन आमना तबगूनहा इवजा व अंतुम शुहदा। ए अहले किताब, तुम क्यों लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते हो, अल्लाह के क़ुर्ब से, अल्लाह की मोहब्बत से क्यों लोगों को रोकते हो, क्यों लोगों के दरमियान इस तरीके से तफरुकाबाजी डाल रहे हो? ये वो अफराद हैं, मन आमना, जो अल्लाह पर ईमान लाए हैं, तुम इनके दरमियान ये तफरुकाबाजी कर रहे हो। तबगूनहा इवजा, तुम टेढ़ापन चाहते हो, तुम ये चाहते हो कि सारे के सारे दीन इस्लाम से फिर जाएं, हालांकि दीन इस्लाम तो वो दीन है कि वह अंतुम शुहदा, तुम इस दीन के हक होने के ऊपर तुम खुद गवाह हो। तुम्हारी किताबों में ये बात लिखी है कि ये दीन आएगा, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर तशरीफ लाएंगे और उनकी निशानियां इस हद तक हैं कि यारिफूनहू कमा यारिफूना अबनाअहुम, जैसे कि इंसान अपनी सगी औलाद को पहचानता है, तुम अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे ही जानते हो। इस जानने के बावजूद तुम ये काम कर रहे हो, इस जानने के बावजूद तुम्हारी हालत यह है कि तुम इस दीन के खिलाफ, एक गुनाह तो यह है, एक जुर्म तो यह है कि तुम दीन इस्लाम को कबूल नहीं कर रहे, दूसरा जुर्म यह है कि जो कबूल कर चुके हैं तुम उनके दरमियान तफरुकाबाजी डाल रहे हो। फिर ईमान वालों को यह बात फरमाई, या अय्युहल्लदीन आमनु इन तुतीउ फरीकम मिनल्लदीन उतुल किताब, तुम ये अहले किताब की बातों को ना मानो, ये अहले किताब तो तुम्हारे दरमियान फिरका वारियत फैलाएंगे। क्यों? यरुद्दूकुम बादा ईमानिकुम काफिरीन, ये तो चाहते हैं कि तुम ईमान लाने के बाद दोबारा कुफर की तरफ लौट जाओ। और तुम्हारा ये करना कि तुम अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दरमियान मौजूद हैं, वकैफ तकफुरूना व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दरमियान मौजूद हैं, अल्लाह की आयतें तुम्हारे दरमियान उतर रही हैं, इसके बावजूद तुम आपस में एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्थाओ, एक दूसरे के खिलाफ अपने हाथों को इस्तेमाल कर रहे हो, जबानों को इस्तेमाल कर रहे हो। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन लोगों को झंझोड़ा और उसके बाद क़यामत तक आने वाली उम्मत मुस्लिमा को एक हुक्म नाजिल फरमा दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, वअ'तसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअ, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थाम के रखो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो तुम्हें दीन अता किया है, ये कोई छोटी नेमत नहीं है तुम्हारे पास, ये अल्लाह की रस्सी है, अल्लाह की नेमत है, इसको मजबूती के साथ पकड़ के रखो। वला तफर्रकू, और फिरकों के अंदर ना बटो, फिरका वारियत के अंदर अपने आप को ना घसीटो, अपने आप को मुख्तलिफ ग्रोहों के अंदर ना तकसीम कर दो। याद रखना, एक ग्रोहों के अंदर तो अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया है। ये कौन से ग्रोह हैं? ये हैं कि किसी को अल्लाह ने किसी कौम से बनाया, किसी को किसी कौम से बनाया, किसी को किसी कौम से बनाया। ये जो मुख्तलिफ कौमों के अंदर अल्लाह ने तुम्हें तकसीम किया, ये मुख्तलिफ कौमों के अंदर तुम्हारा तकसीम करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें आपस की लड़ाई के लिए नहीं किया। क्यों किया है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वजह फरमाते हैं, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, हमने तुम्हें पैदा किया एक मर्द और एक औरत से। तुम जो दुनिया के अंदर मुख्तलिफ कबीलों में हो, अपने ऊपर जाके देखो तो तुम्हारे आबाव अजदाद में एक ही बंदा निकलता है, एक ही फर्द निकलता है, वह आदम अली सलाम और अम्मा हव्वा, तुम सब के सब उन्हीं की औलादे हो। लिहाजा इस बात को जहन में रखो कि अल्लाह ने तुम्हें जो मुख्तलिफ कबीलों में, मुख्तलिफ कौमों में बांटा है, वजअलनाकुम शुउबन व कबाइला लितआरफू, ताकि तुम एक दूसरे की पहचान कर सको। ये पहचान के लिए है, ताकि तुम्हें पता चल जाए कि कौन सा शख्स कहाँ से है। इस पहचान के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें एक दूसरे के लिए मुख्तलिफ किस्म की कौमों और कबीलों में बांटा है। ये इसलिए नहीं बांटा कि तुम इसकी बुनियाद पर, लिसानियत की बुनियाद के ऊपर, जबानों की बुनियाद पर, कौमों की बुनियाद पर एक दूसरे के खिलाफ एक दूसरे से लड़ाइयां करते फिरो। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें एक दीन अता किया। ये दीन इसलिए अता किया कि तुम दीन के नाम पर भी एक दूसरे के खिलाफ दस्तो गिरेबान ना हो जाना। तुम ऐसा ना करना कि इसी दीन के मामले के अंदर, इसी एक ही दीन के अंदर, एक ही अल्लाह को मानने वाले, एक ही अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले मुख्तलिफ फिरकों में, मुख्तलिफ किस्म की
گروہوں میں بٹ جاؤ اور ایک دوسرے کے خلاف فتوے بازی شروع کر دو، ایک دوسرے کے خلاف اپنی زبانوں کا استعمال کرنا شروع کر دو، فلاں کہے فلاں کافر، فلاں کہے فلاں کافر، ایک دوسرے کے خلاف کفر کے فتوے استعمال کرنا شروع کر دو، ایک دوسرے کے خلاف اپنی زبانوں کو اس حد تک لگا دو کہ اس کے بعد قتل و غارت گری کا سلسلہ شروع ہو جائے۔ اللہ رب العزت کے ہاں یہ اجتماعیت کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور اس فرقہ بندی کی ایک دوسرے کو گروہ ایک دوسرے کے خلاف گروہوں میں تقسیم ہونا یہ اللہ رب العزت کو سخت ناپسندیدہ ہے۔ چنانچہ ایک بات تو ذہن میں رکھنی چاہیے، وہ یہ کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی ہمیں یہی بتاتی ہیں، قرآن کریم کی آیت بھی یہی بتا رہی ہے کہ آپس کا اتحاد اور اتفاق ضروری ہے، اس کے بغیر کسی معاشرے کی تشکیل نہیں ہو سکتی، کسی معاشرے کی تکمیل نہیں ہو سکتی، کوئی بھی معاشرہ سکون و اطمینان کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا۔ اور دین اسلام نے فرقہ بازی سے، فرقہ واریت سے انسان کو روکا اور حکم دیا کہ ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد اور اتفاق والی زندگی گزارے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، یہ قرآن کریم کی آیت یہی بات سمجھا رہی ہے کہ اتحاد اور اتفاق وہی مطلوب ہے، اتحاد اور اتفاق وہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب ہے کہ جو دین کے تابع ہو، دین کے خلاف کسی بات پہ اتحاد و اتفاق ہو جائے ایسے اتحاد و اتفاق کو دور سے سو سلام ہے۔ اگر مثال کے طور پہ ایک جگہ پر ساری کی ساری قوم جمع ہو جائے اس بات کے اوپر کہ ہم نے اللہ نہ کرے اللہ کو نہیں ماننا، اب ایک شخص ان سب کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے کہ میں تو اللہ ہی کو مانوں گا، وہاں پر یہ کہا جائے کہ اتحاد و اتفاق کی ضرورت ہے، تو ایسا اتحاد و اتفاق قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا واعتصموا بحبل اللہ، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، اور اس رسی کو مضبوطی سے تھامتے ہوئے کسی فرقہ واریت میں نہ پڑنا۔ گویا پہلا حکم یہ ہے کہ اللہ کے دین کے تابع ہو جاؤ، دین کے تابع ہونے کے بعد اب اگر کوئی دین کے خلاف حکم نہ ہو تو اب اس کے اندر اپنے آپ کو ایک ساتھ جوڑو، ایک اتحاد اور اتفاق پیدا کرو۔ چنانچہ قرآن کریم حدیث مبارکہ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے کہ فرقہ واریت کے بہت سارے نقصانات ہیں۔ سب سے پہلا نقصان کہ فرقہ واریت اللہ رب العزت کو سخت ناپسند ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے قرآن کریم کے آنے کے بعد، اللہ کے واضح احکامات آنے کے بعد اپنے آپ کو گروہوں میں تقسیم کر دیا۔ دوسری بات، اللہ رب العزت فرماتے ہیں فرقہ واریت میں پڑھنا یہ تو بدبختی کی علامت ہے۔ ان الذین اختلفوا فی الکتاب لفی شقاق بعید، جو کوئی لوگ بھی کتاب کے آ جانے کے بعد، قرآن کریم کے آ جانے کے بعد اختلافات میں پڑے ہوئے ہیں یہ تو بڑی دور کی گمراہی کے اندر ہے، بڑی دور کی بدبختی کے اندر ہے۔ تیسرا نقصان، یہ فرقہ واریت ایمان والے کی صفت نہیں ہے، یہ تو منافق کی صفت ہے۔ قرآن کریم کہتا ہے، آپ غور کریں، مسجد کا اللہ رب العزت کے ہاں کتنا بڑا منصب ہے، کتنی بڑی اللہ رب العزت کے ہاں اس کی اہمیت ہے۔ اللہ رب العزت کے ہاں مساجد، اللہ رب العزت کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مساجد اللہ رب العزت کے گھر ہیں، بیت اللہ ہیں، اللہ کے گھر ہیں مساجد۔ لیکن اگر لوگوں کو توڑنے کے لیے، لوگوں کے درمیان کی اجتماعیت کو ختم کرنے کے لیے اگر کوئی مسجد بنا دی جائے تو اس مسجد کے بارے میں قرآن کریم میں حکم ہے کہ اس مسجد کو گرا دیا جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبوی کا قیام کیا، مسجد بنائی ہے، بعض منافقین نے مسجد نبوی سے تھوڑے سے فاصلے کے اوپر ایک مسجد بنا دی اس لیے تاکہ مسلمان دو حصوں میں تقسیم ہو جائے، بہانہ یہ بنایا، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ آنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، دور پڑتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کی بنیاد رکھی ہے، جنہوں نے ایک مسجد ضرار بنائی ہے، ایک ایسی مسجد بنائی ہے جس کو توڑنے کا حکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے دیا۔ اتنی اہم چیز کہ جس کے توڑنے کی اوپر جہاں کہیں بات آئے مسلمان اپنی جان پیش کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، مسجد کو توڑنے کی بات کہیں پر بھی آ جائے، مگر جہاں اجتماعیت کو نقصان پہنچ رہا ہو وہاں پہ اللہ رب العزت کی طرف سے حکم آ گیا کہ اس مسجد کو گرا دیں۔ پھر اس کی ایک اور بات، منافقین کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا، یہ منافق کی صفت ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ سارے کے سارے بڑے متحد ہیں، تمہیں نظر آتے ہیں کہ سارے کے سارے اتحاد میں ہیں،
हालांकि हकीकत यह है कि वक़ुलूबुहुम शत्ता, इनके दिल तो जुदा जुदा हैं। आपस में ज़ाहिरी तौर पे एक दूसरे को अपना भाई भाई समझना और दिल एक दूसरे से अलग हों, जुदा हों, ये मुनाफिकीन की सिफत कुरान करीम बताता है। चौथा नुकसान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, ये फ़िरका वारियत करने वालों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, ला ताल्लुकी का इजहार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं। इन्नल लदीना फर्रकू दीनहुम व कानू शियअन लस्त मिनहुम फी शय, बेशक जिन लोगों ने दीन के अंदर तफर्रुकाबाजी कर रखी है, दीन को फ़िरकों में बांट दिया है, वकानू शियअन और अलग अलग गुरोह हो गए, लस्त मिनहुम फी शय, उनका हमसे कोई ताल्लुक नहीं। चौथी बात, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फ़िरका वारियत पढ़े लिखे आदमी की निशानी नहीं, ये जाहिल आदमी की निशानी है, जहालत के कामों में से एक काम है। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो कोई शख्स भी इताअत से रू गर्दानी करे, अपने आप को इताअत और फरमाबरदारी से निकाले और इज्तिमाईयत से अपने आप को अलग कर ले, तो हकीकतन तहकीक के वो शख्स जहालत की मौत पर मरा। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक और हुक्म फ़िरका वारियत वालों के लिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, वमन युशाक़िक अर्रसूल मिन बादी मा तबय्यना लहुल हुदा, हिदायत के आ जाने के बाद जो कोई शख्स भी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करता है, वयत्तबिअ गैर सबीलिल मुमिनीन, या ईमान वालों की जो इज्तिमाई रास्ता है उस रास्ते से अपने आप को अलग करता है, नुवल्लिही मा तवल्ला व नुस्लिही जहन्नम, हम उसको उस रास्ते पे छोड़ देते हैं जिस रास्ते पे वो जा रहा होता है और उसको बिल आखिर डाल दिया करते हैं जहन्नम के अंदर, वसाअत मसीरा, और ये जहन्नम जो है ये तो बहुत बुरा ठिकाना है। फिर एक और बात, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से पता चलता है कि जो कोई शख्स भी दो मुसलमानों को आपस में लड़ाता है, इत्तेहाद को तोड़ने की कोशिश करता है, ये इबलीस का शैतान का चहेता होता है। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि शैतान समंदर के अंदर अपना तख्त बिछाता है और उसके चीले आके अपनी मुख्तलिफ बातें बताते हैं कि हमने आज ये काम किया, हमने ये काम किया, हमने ये काम किया, वो उसमें से हर एक की बात को सुनता है और कहता है ठीक है ठीक है ठीक है। एक शख्स आता है, एक चीला उसका आता है और वो आने के बाद ये बात कहता है कि जी आज मैंने एक मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई करवा दी, आज मैंने उन दोनों को लड़वा दिया, उनके दरमियान तफर्रुकाबाजी करवा दी। इबलीस अपने तख्त से खड़ा होता है, उसको मुबारकबाद देता है, अपने साथ तख्त पे बिठाता है और लोगों को अपने दूसरे चीलों को कहता है देखो करने का काम तो ये था जो करके आया है। गोया कि फ़िरका वारियत तफर्रुकाबाजी के अंदर डालना, इत्तेहाद को तोड़ना, इत्तेफाक को तोड़ना, ये इबलीस के चहीतों का काम है। और अगली बात के इख्तिलाफात की सबसे बड़ी सज़ा ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इख्तिलाफ़ में पड़ने वालों के ऊपर दुश्मन को मुसल्लत फरमा दिया करते हैं। चुनाचे मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमसे मुझसे वादा फरमाया कि ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत पर अपने नफ्स के अलावा बैरूनी कोई दुश्मन मुसल्लत नहीं किया जाएगा, बाहर से कोई दुश्मन नहीं आएगा कि जो इन्हें तहस नहस कर सके, सारी की सारी धरती के दुश्मन भी इनके खिलाफ मुत्तहिद हो जाएं तो इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, हाँ यहां तक कि ये खुद एक दूसरे को हलाक करने लग जाएं, एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं, तो फिर बाहर से दुश्मन आएगा और इनके ऊपर मुसल्लत हो जाएगा। फिर एक और बात, इख्तलाफ की वजह से आपस में एक दूसरे के साथ बाहमी झगड़ा करने से नेमतें इंसान के ऊपर जो होती हैं वो भी छीन ली जाती हैं। मशहूर हदीस आप में अक्सर लोगों ने सुनी होगी, नबी अलैहिस्सलाम एक मरतबा मस्जिद नबवी में अपने घर में तशरीफ़ फरमाते, बाहर निकले तो देखा दो सहाबा थे जो किसी बात के ऊपर आपस में लड़ाई कर रहे थे, रमज़ान का महीना था। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे इस झगड़े की नहूसत ये थी कि मेरे ऊपर लैलतुल कदर खोल दी गई थी कि लैलतुल कदर कौन सी रात है, तुम्हारे इस झगड़े की वजह से इसका असर ये हुआ कि मुझसे वो रात भुलवा दी गई है, लिहाजा अब तुम इस रात को तलाश करो। तो ये नेमतों के जायल हो जाने का सबब भी इख्तिलाफात ही होते हैं। फिर इस इख्तिलाफात का, इस फ़िरका वारियत का एक और नुकसान यह है कि इसकी वजह से कत्ल व गारत होता है, होती है, इसकी वजह से खून बहना शुरू हो जाता है। कुरान करीम कहता है वलौ शा अल्लाह मक्ततरल लदीना मिन बादिहिम मिन बादि मा जाअहुमुल बय्यिनात मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिनात,
अगर अल्लाह चाहता तो इनमें से कोई भी किसी दूसरे को कत्ल ना करता कुरान करीम के वाज़ह निशानियों के आ जाने के बाद। लेकिन इन्होंने आपस में कत्ल क्यों किया? वलाकिन इख्तलफू, आपस में एक दूसरे के साथ इख्तलाफात में पड़ गए। इन इख्तलाफात का नतीजा ये निकला कि एक दूसरे का खून बहाने लग गए। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये फ़िरकावारियत, एक दूसरे के साथ इख्तलाफ का करना, ये कौमों की तबाही का सबब बन जाता है। इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ए लोगों आपस में इख्तलाफ ना करना, इसलिए कि तुमसे पहले जिन लोगों ने एक दूसरे के साथ इख्तलाफ किया वो कौम तबाह हो गई। और आखिरी बात कुरान करीम की इसी रुकू के आखिर की आयत है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि आपस में इख्तलाफ करने वाले अफराद कल क़ियामत के दिन जब उठेंगे तो उनके चेहरे स्याह होंगे, सियाह चेहरों के साथ उठेंगे। इसलिए कि उम्मत को जो जोड़ने का काम था, जो उनके जिम्मे था, उन्होंने उस काम को छोड़ा और उसके बदले में उम्मत को तोड़ने के काम के अंदर लग गए। चुनाचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं यौम तबयज़ु वुजूहुहुम व तस्वद्दु वुजूह, कल क़ियामत के दिन बाज़ चेहरे सफ़ेद होंगे और बाज़ चेहरे सियाह होंगे। फअम्मल लदीना इस्वद्दत वुजूहुहुम, जिनके चेहरे कल क़ियामत के दिन सियाह होंगे ये कौन लोग होंगे? अकफ़रतुम बादा ईमानिकुम, ईमान लाने के बाद कुफर वाले काम करना शुरू कर दिए। ईमान लाने के बाद ईमान वाला काम तो ये था कि उम्मत को जोड़ने का काम करना था, इन्होंने जोड़ने के बजाय तोड़ने का काम करना शुरू कर दिया। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला इसी आयत के जेल में इरशाद फरमाते हैं कि जो कोई शख्स भी अपने आप को सुन्नत के साथ जोड़ के रखेगा कल क़ियामत के दिन उसका चेहरा सफ़ेद होगा, और जो कोई शख्स भी बिदात के अंदर पड़ेगा, फ़िरक़े बनाने के अंदर पड़ेगा, फ़िरका वारियत के अंदर पड़ेगा, कल क़ियामत के दिन उनके चेहरे सियाह होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हाथ मिल्लत के ऊपर होता है, इज्तिमाईयत के साथ होता है, और जो कोई मिल्लत से बेजार होकर तन्हा होगा कल क़ियामत के दिन उसे जहन्नम के अंदर डाल दिया जाएगा। ये तो थे फ़िरकावारियत के नुकसानात। इसके मुकाबले में इज्तिमाईयत के कुछ फ़वाइद हैं, और ये इज्तिमाईयत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी ज़्यादा अहमियत है उनके नज़दीक, इसका अंदाज़ा इन बातों से लगाएं। सबसे पहली बात कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को यमन की जानिब गवर्नर बना के भेजा। जब गवर्नर बना के भेजा तो नबी सल्लम ने इरशाद फरमाया यस्सिरू, आसानी करना लोगों के लिए, तंगी मत डालना, खुशखबरियां लोगों को सुनाना, लोगों को नफ़रतें मत डालना, और एक दूसरे की बात मानना, आपस में इख्तलाफ ना करना। बुखारी शरीफ की भी रिवायत है, मुस्लिम की भी रिवायत है, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया किसी भी बस्ती में किसी भी वादी के अंदर तीन अफराद मौजूद हों और वो नमाज का बाजमात एहतमाम ना करें तो शैतान उनके ऊपर गालिब रहता है। जमात का हुक्म क्यों दिया? ये मुसलमानों की इज्तिमाईयत का सबब है, इसके ज़रिए से सारे के सारे मुसलमान इज्तिमा रहते हैं, मुज्तमे रहते हैं। अब फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ लोगों अपने आप को इज्तिमाईयत से जोड़े रखो, इसलिए कि जो बकरी अपने पूरे के पूरे कबीले से, अपने भेड़ अपने सारे के सारे अफराद से निकल कर बाहर चली जाती है, अपने रेवड़ से निकल जाया करती है, वो भेड़िए के हाथ लग जाया करती है। फिर इसी से अंदाज़ा लगाएं, नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज के अंदर सफ़बंदी का हुक्म दिया कि नमाज के अंदर सफ़बंदी इख्तियार करो। क्यों सफ़बंदी का हुक्म दिया? ये इज्तिमाईयत का सबब है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपनी सफ़ों को सीधा रखो, अपनी सफ़ों को सीधा रखो, इल्ला ये कि अगर तुमने अपनी सफ़ों को सीधा ना किया तो ऐसा ना हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ दें। सफ़ों को सीधे करने की अहमियत नबी अलैहिस्सलाम ने इतनी बताई कि अगर तुम ऐसा ना करोगे तो इसका नतीजा ये निकलेगा, उसका खमियाजा तुम्हें ये भुगतना पड़ेगा कि तुम्हारे चेहरे कहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें बिगाड़ना पैदा फरमा दे। फिर एक और बात समझें, फुकहा ने एक मसला लिखा, जहाँ कहीं भी इमाम नमाज पढ़ा रहा हो, नमाज पढ़ाते हुए कोई वाजिब छूट जाए तो हुक्म ये कि सजदा सहफ करेगा तो नमाज ठीक होगी, सजदा सहफ नहीं करेगा तो नमाज ठीक नहीं होगी। अब जरा मसला सुने, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक से पता चलता है, फुकहा ने लिखा मसला कि अगर इन इमाम नमाज पढ़ा रहा है ईद उल फितर की या ईद उल अजहा की, ईद उल फितर या ईद उल अजहा की नमाज पढ़ाते हुए अगर कोई वाजिब छूट जाए तो इस पर सजदा सहफ नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा?
इसलिए कि इस मौके के ऊपर एक मजमع कसीर है, एक बहुत बड़ा जमع गफीर है जो इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा है। अगर इमाम सजदे सहफ़ के अंदर लगेगा, बहुत सारों को मसाइल का इल्म नहीं होगा, बहुत सारे लोग जिनको पता नहीं होगा वो कोई सजदा कर रहा होगा, कोई नहीं कर रहा होगा, कोई परेशान होगा, मुसलमानों की इज्तिमाइयत टूटने का खदशा है। इस मुसलमानों की इज्तिमाइयत की अहमियत इतनी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात से ये बात पता चलती है कि इस मौके के ऊपर इमाम को हुक्म दे दिया कि तुम हमें सजदा सहफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, बग़ैर सजदा सहफ़ के तुम्हारी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। फिर इसी तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसकी अहमियत इतनी है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हारे ऊपर इमाम को मुक्तदा मुकर्रर फरमाया है, तुम्हारे ऊपर इमाम को मुक्तदा मुकर्रर फरमाया है, लिहाजा याद रखो अपने इमाम की पैर मुखालफत मत करना। क्यों? इमाम की मुखालफत करने में क्या हर्ज है, क्या बात है इमाम की मुखालफत ना करना? इसलिए कि अगर तुम इमाम की मुखालफत करोगे तो तुम्हारी इज्तिमाइयत टूटने का सबब बनेगा, तुम्हारी इज्तिमाइयत टूटने का खतरा है। ये इज्तिमाइयत अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी ज़्यादा पसंदीदा है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े बड़े मसाइल को छोड़ दिया फ़कत इसलिए कि इसके अंदर इज्तिमाइयत न टूट जाए। अल्लामा इकबाल ने यही बात को इरशाद फरमाया, वा न करना फ़िरका बंदी के लिए अपनी ज़बान, वा कहते हैं ज़बान के खोलने को, यानी अपनी ज़बान फ़िरका बंदी के लिए ना खोलना, वा न करना फ़िरका बंदी के लिए अपनी ज़ुबान, चुप के है बैठा हुआ हंगामा महशर यहाँ, वसल के असबाब पैदा हों तेरी तहरीर से। ए मोमिन, तेरी तहरीर से, तेरी ज़बान से, तेरे कलम से इत्तेहाद के असबाब पैदा होने चाहिए। वसल के असबाब पैदा हों तेरी तहरीर से, देख कोई दिल न दुख जाए तेरी तकरीर से। मोमिन को इस बात का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया। यहाँ पर एक आखिरी बात को जिक्र करूँगा और वो ये है कि दो अलग अलग चीज़ें, एक है फ़िरका वारियत और एक है इख्तिलाफ़ राय। इख्तिलाफ़ राय अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से चलता हुआ आ रहा है, क़यामत तक चलेगा। इख्तिलाफ़ राय के अंदर कोई ऐब नहीं। इख्तिलाफ़ राय एक बिल्कुल अलग चीज़ है और फ़िरकावारियत का होना एक अलग चीज़ है। इख्तिलाफ़ राय का माना यह होता है कि बड़ों के अंदर अइम्मा हज़रात हैं, मुज्तहिदीन हैं, उलमा हैं, एक की राय कुछ और है, एक की राय कुछ और है, मगर दोनों के दोनों एक दूसरे की राय का बहुत ज़्यादा एहतमाम करते हैं, एहतराम करते हैं, एक दूसरे की राय को सर पर रखते हैं। दो वाक़यात इस बारे में सुन लीजिए। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का मसलक ये है, उनका मज़हब ये है कि जब इंसान नमाज पढ़ेगा मुसलमान, तो नमाज पढ़ते हुए वो रुकू करेगा, सजदा करेगा, तो रुकू करते हुए, सजदा करते हुए रफ़ुल यदैन करेगा, अपने हाथों को उठाएगा और अल्लाहु अकबर कहते हुए, जैसे तकबीर तहरीमा के वक्त हाथ उठाए जाते हैं, ऐसी हाथों को उठाएगा। और हम चूँकि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के मानने वाले हैं, उनका मसलक ये है कि हाथों को नहीं उठाया जाएगा, दोनों के अपने अपने दलाइल हैं। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात के बाद एक मरतबा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद में गए, जहाँ पर हज़रत की कब्र भी मौजूद थी करीब में ही। वहाँ पर गए तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने बग़ैर रफ़ुल यदैन के नमाज पढ़ी, हाथ नहीं उठाए। तो जो सात लोग थे वो हैरान हो गए, हज़रत आपका तो मसलक ये है कि हाथों को उठाया जाएगा, ये क्या बात हुई? फरमाया कि हाँ, मसलक तो मेरा यही है, मगर मुझे कब्र वाले से हया आई, इस कब्र वाले के एहतराम की वजह से मैंने आज इस तरीके से नमाज पढ़ी कि मेरे नज़दीक दुरुस्त नहीं, मेरे नज़दीक अफजल नमाज इस तरीके से है, लेकिन साहिब कब्र के नज़दीक मामला इस तरीके से है। एक और वाकया करीब के ज़माने का भी सुन लीजिए। दो हमारे बड़े गुजरे हैं, दो अकाबरीन में दो अफराद गुजरे हैं, एक का नाम है हज़रत अकदस मदनी रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना हुसैन अहमद मदनी, और इन्हीं के ज़माने के एक और बुज़ुर्ग हैं हज़रत मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब दामत बरकातहुम के वालिद हैं, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान थे। ये दो हज़रात थे, इनका इख्तिलाफ़ हुआ एक मामले के अंदर, और मसला ये था कि जो आम तौर पे बारीक मोज़े पहने जाते हैं, क्या इनके ऊपर मसा किया जा सकता है कि नहीं। एक इत्तेफाक है इस बात पर कि अगर चमड़े के मोज़े हों उसके ऊपर मसा इंसान कर सकता है बग़ैर पाँव को धोए, पाँव ना धोए उसकी जगह मसा कर ले, लेकिन अगर बारीक मोज़े हों तो उन पे मसा कर सकता है कि नहीं। हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह की राय ये थी कि इस पर भी मोज़ों पर मसा किया जा सकता है, लेकिन हज़रत मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह की राय ये थी कि इन पे मसा नहीं हो सकता, मोटे मोज़ों पे, चमड़े के मोज़ों पे मसा हो सकता है। तफसीलात उसकी हैं, वो किसी और मौके पे इंशाल्लाह ज़िक्र की जाएंगी। अब इस बारे में दोनों का इख्तिलाफ था,
तय हुआ कि जी एक जगह पे बैठते हैं और बैठ के इस मसले को हल करते हैं। 3 दिन तक दोनों हजरात बैठे और इस मसले पर गुफ्तगु होती रही, यहां तक कि आखिर में इस बात पर पहुंचे कि हजरत मदनी रहमतुल्लाह ने फरमाया, मुफ्ती साहब आपकी बात मुझे समझ नहीं आ रही, मेरी बात आपको समझ नहीं आ रही, आपकी दलील अपनी जगह, मेरी दलील अपनी जगह, आप अपने मसलक पे कायम रहें, अपने मसले पे कायम रहें, मैं अपने मसले पे कायम हूं। अब नमाज का वक्त हो गया, हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह को फरमाया, मुफ्ती साहब अगर मैं नमाज पढ़ाता हूं तो मैंने तो बारीक मोजे पहने हुए हैं, उस पर मसा करके आया हूं, आपके नजदीक तो नमाज होगी नहीं, और आप चूंकि इस बात के कायल हैं कि नमाज के वक्त पर पांव को धोया जाएगा बारीक मोजों के मौके पे और इस पर नमाज हो जाती है, ये मैं भी मानता हूं आप भी मानते हैं, लिहाजा आप नमाज पढ़ाएं पीछे मैं नमाज पढ़ूंगा। ये इख्तिलाफ राय का होना एक अलग चीज है, और इस इख्तिलाफ राय को जन्नत और जहन्नम का मसला बना देना, इस इख्तिलाफ राय की वजह से आपस में दस्तों गिरेबान हो जाना, ये बिल्कुल अलग चीज है। अल्लामा इकबाल ने 19 नवंबर 1926 के अपने खुतबे के अंदर, खुतबा इलाहाबाद के अंदर एक बात इरशाद फरमाई, फरमाया मुसलमानों की जिंदगी का राज इत्तेहाद में मुजमर है। मैंने बरसों मुताला किया, रातें गौर व फिक्र में गुजार दी ताकि वह हकीकत मालूम करूं कि जिस पर कारबंद होके हुजूर अरबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में 30 साल के अंदर अंदर दुनिया के इमाम वो बन गए, वो उसकी हकीकत क्या है। यानी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 30 साल की मुख्तसर सी जिंदगी में दुनिया के इमाम बन गए, दुनिया के पेशवा बन गए, कौम को ऐसी राह के ऊपर डाल दिया कि जहां जाके वो 22 लाख मुरब्बा मील के सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में लीडर बन गए, और हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में 44 लाख मुरब्बा मील के लीडर बन गए। तो ऐसी क्या वजह थी, क्या बुनियाद थी उसकी? फरमाते हैं कि वो हकीकत इत्तेहाद और इत्तेफाक है जो हर शख्स के लबों पे हर वक्त जारी रहती है। काश के हर मुसलमान के दिल में बैठ जाए कि नस्ली और एतिकादी इख्तिलाफात में तंग नजरी और तासुब ने मुसलमानों को आज तबाह कर दिया। मुसलमानों मैं तुम्हें कहता हूं, अगर जिंदा रहना चाहते हो तो मुत्तहिद हो जाओ, इख्तिलाफ भी करो तो अपने आबाओ अजदाद की तरह करो, तंग नजरी को छोड़ दो। मैं कहता हूं कि अगर तुम तंग नजरी को छोड़ दो तो सारे के सारे इख्तिलाफात मिट सकते हैं। और फिर वो मशहूर शेर का जो आज हर किसी की जबान पे है, मनफात एक है इस कौम की नुकसान भी एक, मनफात एक है इस कौम की नुकसान भी एक, एक ही सबका नबी दीन भी ईमान भी एक, हरम पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात होती होते जो मुसलमान भी एक, फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं? क्या मुसलमान के लिए अब यही बातें रह गई हैं दुनिया के अंदर? कुफर हमारे खिलाफ मुत्तहिद हो चुका है, काश हम भी कुफर के खिलाफ इत्तेहाद कर लें, काश हम भी कुफर के खिलाफ इत्तेहाद करके कुफर के खिलाफ दस बस जो है वो खड़े हो जाएं पूरे तरीके से। कुरान करीम इसी बात को इस आयत के अंदर कहता है, वअतसिमु बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो पकड़ो, जमीअन वला तफर्रकू, आपस में एक दूसरे को तफरका वारियत के अंदर ना डालो, वज़कुरु निअमतल्लाहि अलैकुम, अल्लाह की इस नेमत को याद रखो जो तुम्हारे ऊपर अल्लाह ने की, कि इज़ कुंतुम आदाअन, कि तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे औस और खजरज, फअल्लफ बैन कुलूबिकुम, अल्लाह ने तुम्हारे दिलों के अंदर आपस में एक दूसरे के लिए मोहब्बतें डाली, फअसबहतुम बिनिअमतिही इख्वाना, यहां तक कि तुमने इस हाल में सुबह की कि तुम एक दूसरे के भाई भाई बन गए थे। कुरान ने फलसफा दिया कि इन्नमल मुमिनूना इख्वा, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, और याद रखो वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिम मिनन्नार, तुम तो जहन्नम के गढ़े के बिल्कुल किनारे पे पहुंचे हुए थे। ये जो तुमने एक दूसरे के साथ लड़ाइयां कर रखी थी, एक दूसरे के खिलाफ तलवारें उठाते थे, एक दूसरे के खिलाफ गलीज जबान इस्तेमाल किया करते थे, तुम तो जहन्नम के गढ़े के कोने पे पहुंचे हुए थे, कि बस एक लम्हा था कि तुमने उसके अंदर गिर जाना था। फअन कज़ाकुम मिन्हा, अल्लाह ने तुम्हें वहां से बचाया और तुम्हें वहां से निकाला है। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह ने तुम्हें दीन इस्लाम अता किया जो तुम सबके सब को इज्तिमाईयत का दर्स सिखाता है। कदालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयाती, इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत खोल खोल के बयान करता है तुम्हारे लिए अपनी निशानियों को, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पर आ जाओ, ताकि तुम राह रास्त पर आ जाओ,
ताकि तुम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को सही तौर पे समझने वाले बन जाओ, और ताकि तुम एक दूसरे के खिलाफ अपनी जबान इस्तेमाल करने, अपने कलम को इस्तेमाल करने, अपने हाथ को इस्तेमाल करने के बजाय एक दूसरे के लिए इत्तेहाद का सबब बन जाओ, एक दूसरे के लिए इत्तेफाक का जरिया बन जाओ। अल्लाह रब्बुल इज्जत उम्मत मुस्लिमा को इज्तिमाईयत नसीब फरमाए, इत्तेहाद नसीब फरमाए, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें फ़िरका वारियत की इस आग से निकलने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभान रब्बी अल वहाब, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्म आति नुफूसिना तक़्वाहा व ज़क्किहा अंता खैरु मन ज़क्काहा अंता वलीयुहा व मौलाहा इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।